ये देखिए फ्रेंड्स, ये है किसका, सूरज का व्यू हमारे गलियों से कितना अच्छा लग रहा है देखिए। हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? आप लोग ने नज़ारा तो देख ही लिया होगा। फूल पौधे देखिए ऐसे खिला हुआ है ना, मत बोले। अभी तो झड़ भी गया है आधा। और मैं हूँ यहाँ पे रोड के बीचों बीच में। और मैं आपको बता दूँ कि स्कूल सब खुल गया है, आपको पहले भी बताई थी। तो इतना ट्रैफिक हो रहा है, इतना ट्रैफिक हो रहा है ना यहाँ पे, मतलब ऐसा लग रहा है जैसे मैं कोलकाता में हूँ। और सबसे बड़ी बात, एक तो लाइन है, सब कार सब ये सब लाइन में है, जा रहा है। लेकिन प्रॉब्लम ये हुआ है कि सब लाइन में जा रहे हैं, हॉर्न मारे जा रहे हैं। साउंड पोल्यूशन क्यों कर रहे हो भाई? जो रोड में आपके आगे खड़ा है उसको थोड़ी ना रोड के बीच में घर बसाना है, उसको भी तो कहीं ना कहीं जाना ही है ना। नहीं, ये नहीं समझते। ऐसे हॉर्न बजाएंगे, ऐसे हॉर्न बजाएंगे ना जैसे सामने वाला वहीं पे घर बना के रहने वाला है। भाई चला ही जाएगा वो भी, उसके आगे भी कोई होगा, वो भी स्लो जा रहा है थोड़ा, आप भी जाओ। हॉर्न मार मार के पूरा कान फट जाएगा। मैं कॉटन लगा के घूम रही हूँ, इसीलिए देखिए बहुत मुश्किल है। वो मेरी बहन जा रही है आगे आगे आगे। फ्रेंड्स, ये आधा इंग्रेडिएंट्स था। अब आप लोग बताइए कि मैं क्या बनाने वाली हूँ। खाना तैयार है। ये है, थिंक आपको भी पता चल गया होगा मैं क्या खा रही हूँ। ये सुबह सुबह का मेहनत का फल है। धुआं धुआं जैसा नहीं दिखा आपको नेचर में? क्या होता है वो, पेड़ सबके बीच में बहुत धुआं धुआं लग रहा है सुबह से। मैं 2-3 दिन से वही सोच रही हूँ, क्यों ऐसे सांस लेने में मतलब तकलीफ़ टाइप का हो रहा है, प्रॉब्लम जैसे लग रहा है हल्का सा। और पूरा धुआं धुआं लग रहा है सुबह सुबह, धूप भी नहीं पता चलता है, कुछ नहीं। ऐसे मैं सोच रही थी। आज जब मैं न्यूज़पेपर देखी तब मुझे पता चला कि न्यूज़पेपर में लिखा हुआ था कि बहुत सारा जगह जो है यहाँ पे जंगल में आग लगा रहे हैं। और किसी को तो शायद अरेस्ट भी किया हुआ है, क्योंकि नेचुरल फॉरेस्ट बहुत है यहाँ पे। ये अभी जो आप लोगों ने देखा सब नेचुरल फॉरेस्ट, ऐसे जंगल व्यू नहीं है। मतलब लगाया हुआ पेड़ सब है। तो ऐसे सब जंगल में जब पेड़ लगा रहे हैं और लोग वहाँ पे आग लगा रहे हैं तो कितना प्रॉब्लम होगा सोचिए। बहुत धुआं धुआं है अभी 2-4 दिन से। बुझ जाए जल्दी से सब आग जहाँ जहाँ भी लगा है।